अब एक बार जो यहाँ का ट्विटर जो है वहाँ पे लगा दो और वहाँ का ट्विटर जो है यहाँ पे लगा दो, बस जगह चेंज कर दो और वो गाड़ी का। हेलो गाइस एंड वेलकम बैक टू द चैनल। गाइस मैंने जो है रिसेंटली अपनी कार में 9 इंच एंड्रॉइड स्टीरियो इंस्टॉल किया है। गाइस पहले मेरी कार में जो कंपनी फिटेड टॉप मॉडल वाला स्टीरियो जो आता है ना, टॉप मॉडल में जो लग के आता है, वो जो इंस्टॉल हुआ था। तो गाइस मैंने जो क्या किया, इसमें जो है 9 इंच एंड्रॉइड स्टीरियो मैंने अपग्रेड कर लिया। तो इससे दिक्कत ये हो रहा है कि जब भी मैं अपनी गाड़ी में जो ट्रैवल वगैरह अगर बढ़ा रहा हूँ तो क्या हो रहा है, ये जो मेरा ट्रैवल लगा हुआ है ना, मतलब कि जो अपना ट्विटर्स वगैरह है वो थोड़ा सा फटा हुआ आवाज कर रहा है। बेसिकली पहले ऐसा प्रॉब्लम नहीं था ओल्ड स्टीरियो के साथ, लेकिन जब से मैंने ये एंड्रॉइड स्टीरियो लगाया ना, तब से जो सिर्फ जो ट्रैवल है ना, ट्रैवल में दिक्कत है, ट्रैवल जो अपने आप जो है फट रहा है। तो आज वीडियो में बताऊंगा कि कैसे इसको जो है रिपेयर किया जाता है, कैसे आपको अगर ट्रैवल जो है आपका जो ट्विटर में अगर फटाफट आवाज आ रहा है तो कैसे उसको आप ठीक कर सकते हो। अगर आप मेरे चैनल मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है, थोड़ा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं इस तरह की नई वीडियोस लाता रहता हूँ जो आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल होती है। तो आप बताता हूँ कि एक्चुअली दिक्कत क्या है और ये दिक्कत को कैसे सॉल्व किया जा सकता है। जैसे कि गाइस होता क्या है कि मान लो जो स्टीरियो टोटली नया है, तो गाइस हमारा जो भी पूरे जो जितने भी चारों स्पीकर है ना, ये यहाँ के और पीछे के दो, उसमें जो है ये प्रॉपरली अभी जो है सेटिंग नहीं हुआ है। तो गाइस प्रॉपर सेटिंग करने के बाद जो है हमारे जो दिक्कत है वो हट सकता है। अगर मान लो उसके बाद भी नहीं हटता तो मैं बताता हूँ कि क्या करना है। दूसरा दिक्कत मैं बताऊंगा कि कैसे उसको जो है ठीक किया जा सकता है। क्योंकि गाइस होता क्या है कि हमारी गाड़ी में पहले जो टॉप मॉडल का स्टीरियो लगा हुआ था, तो क्या है कि चारों जो स्पीकर है ना, वो उसी हिसाब से जो है उसमें से सेट थे। और जब से ये हमारी गाड़ी में नया 9 इंच का एंड्रॉइड स्टीरियो लगा है, तो क्या हुआ है वो सेटिंग जो है बिगड़ गया, वो अच्छे से सेट नहीं हुआ है, जिसके कारण क्या होता है जब भी हम आवाज बढ़ाते हैं तो हमारा जो ट्रैवल जो है वो फट जाता है। क्योंकि ये कंपनी फिटेड का पार्ट नहीं है, ये जो मैंने आफ्टर मार्केट अलग से लगाया हुआ था, आप जो देख रहे हैं यहाँ पे लगा हुआ और ये जो वहाँ पे लगा हुआ, ये जो कंपनी का पार्ट नहीं है, ये जो आफ्टर मार्केट है। तो इसको जो है थोड़ा सा सेटिंग लगता है ताकि ये अच्छे से फटे ना और ये ठीक ठाक बजे। तो मैं बता दूंगा पहले चीज क्या है, पहले आपको गाइस सेटिंग करके देख लेना है। यहाँ पे जाओगे, यहाँ पे जो आपको इक्विलाइजर का ऑप्शन मिलेगा, इसमें आके आप जो सेटिंग कर सकते हो। आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, नॉर्मल, जैस, पॉप, ये सब जो आप इसको जो है सेट कर सकते हो। तो गाइस मेरे केस में मैंने जो पूरा सेट कर लिया, फिर भी जो है ये अभी भी वैसे थोड़ा थोड़ा जो है फट रहा है। बाकी आपको जो अगर अपने हिसाब से सेट करना, यूजर में जाके इसको जो ऊपर नीचे कर सकते हो, आपको जो है समझ में आ जाएगा कि क्या करना है क्या नहीं। तो इस अगर आपको इसमें सेटिंग के बाद भी अगर आपका बंद नहीं हो रहा है ट्रैवल फटना, तो मैं क्या बताता हूँ कि कैसे उसको जो है ठीक किया जा सकता है। फटाफट सेकंड आपको 4 स्टेप बताता हूँ। सेकंड स्टेप ये है कि हमको क्या करना है, हमारा जो ट्विटर है ना, उसको एक बार जो है निकाल के लगाना है। या तो आप निकाल के लगा दो, मान लो अगर आपके गाड़ी का जो ट्विटर है सिर्फ लेफ्ट साइड का फट रहा है, या फिर कोई भी एक साइड में जो है आवाज खराब आ रही है, जैसे कि मान लो मेरा ये जो है इस साइड का आवाज खराब आ रहा है, तो मैं क्या कर सकता हूँ, अपने पूरा स्पीकर खोलूंगा और जो इसका मेरे इस ट्विटर का जो कनेक्शन है वो इसी स्पीकर से, मैं क्या करूंगा, एक बार जो है स्पीकर का कनेक्शन निकालूंगा और वापस से लगाऊंगा, मेरे जो प्रॉब्लम जो है टोटली सही हो जाएगा। क्योंकि होता क्या है, कभी कभी जो ये नया स्टीरियो लगाओगे तो नया स्टीरियो चेंजेस के कारण जो है थोड़ा सा अपना जो ट्विटर है कंफर्टेबल नहीं हो पाता, उसके कारण जो आवाज फटता है। लेकिन गाइस मैं बोलता हूँ कि अगर आपका ट्विटर फट रहा है तो आप क्या कर सकते हो, आप वाला भी स्पीकर खोलो, वाला स्पीकर खोलो और दोनों जो ट्रैवल है अपना जो ट्विटर है उसको जो इंटरचेंज कर दो। मतलब कि यहाँ का जो ट्विटर है उसको वहाँ पे लगा दो और वहाँ का जो ट्विटर है उसको जो है यहाँ पे लगा दो। बस यही काम करो, आपका गाड़ी का जो फटने का आवाज है ना वो टोटली जो है हट जाएगा। क्योंकि मैंने जो ऑलरेडी सेटिंग भी कर लिया, सेटिंग करने के बाद भी ये फट रहा है, तो समझ जाओ इसकी दिक्कत हमारे स्टीरियो पे नहीं है। कभी कभी क्या होता है, अपना जो ट्विटर्स वगैरह जो है कंफर्टेबल नहीं होते, इसलिए जो है ऐसा कुछ होता है। बस बाकी कोई दिक्कत नहीं है, नया स्टीरियो लगाने से ऐसा होता ही है। अब एक बार जो यहाँ का ट्विटर जो है वहाँ पे लगा दो और वहाँ का ट्विटर जो है यहाँ पे लगा, बस जगह चेंज कर दो और गाड़ी का मेरा ट्रैवल फटने का जो प्रॉब्लम है टोटली हट जाएगा। क्योंकि मेरे गाड़ी में जो ट्रैवल का जो दिक्कत है वो स्पीकर्स वगैरह में नहीं है। स्पीकर्स कोई भी कुछ नहीं फट रहा है, ना ये स्पीकर फट रहा है, ना ये स्पीकर फट रहा है, ना पीछे के 2 स्पीकर फट रहे हैं, ना इसमें जो बेस ट्यूब लगा है वो फट रहा है। मतलब कि सब कुछ जो है एकदम ओके काम कर रहा है। जो दिक्कत जो है ना सिर्फ आफ्टर मार्केट जो ट्रैवल लगा हुआ है ट्विटर जो इसी में ही है, थोड़ा सा दिक्कत आ रहा है। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप चाहो तो इसी ट्विटर को जो है इसी का वापस कनेक्शन निकाल के वापस स्पीकर में लगा दो तो भी हो जाएगा। मतलब कुछ नहीं करना, कैसे करना मैं आपको बताता हूँ फटाफट से। क्या करते हैं, मैं क्या करता हूँ, अपना जहाँ का ट्विटर है उसको वहाँ पे लगा देता हूँ और वहाँ का जो है यहाँ पे लगा देता हूँ। फटाफट से स्पीकर को खोलते हैं। स्पीकर को खोलने काफी ज्यादा आसान है। यहाँ पे जो है गैप दिया हल्का सा, यहाँ पे आप स्क्रू ड्राइवर डाल के इसको जो उठाओगे ना तो ये इजिली खुल जाएगा। मैं आपको बताता हूँ क्या करना है। यहाँ पे ऐसा जो है स्क्रू ड्राइवर डालना है और ऊपर करना है, स्पीकर जो है खुल जाएगा। फटाफट इसको खोलते हैं, फिर आपसे मिलता हूँ। सो गाइस मैंने फाइनली जो है इसका टोटली कवर खोल लिया है। एक स्पीकर का कवर ये रहा और एक दूसरा स्पीकर का कवर जो है ये रहा। बाकी जो मैंने यहाँ पे जो स्क्रू लगते हैं ना वो दोनों स्क्रू भी ओपन कर लिया। अब क्या करना है गाइस, अपने को दोनों ट्विटर निकालने, ये ट्विटर निकालना, उस साइड का ट्विटर निकालना और दोनों का जगह जो है इंटरचेंज कर देना है। मैं क्या करूँगा, फटाफट से स्पीकर का वैसे मैंने जो इसका कनेक्शन जो है कपलर से ही किया था, ऐसा कोई ज़्यादा हार्ड कनेक्शन नहीं था। देख सकते हैं यहाँ पे जो मेरा कपलर लगा हुआ है स्पीकर का और यहाँ पे जो वायर दिख रहे हैं जो ट्विटर के वायर है। क्या करूँगा, फटाफट से मैं दोनों ट्विटर का वायर को इस कपलर को निकालूंगा और जो क्या है मेरा ट्विटर जो है बाहर आ जाएगा। तो मैं क्या करूँगा, फटाफट से कपलर निकालता हूँ यहाँ का, पहले दोनों ट्विटर निकालता हूँ और क्या करते हैं फटाफट से इसका जो है जगह चेंज कर लेते हैं। यहाँ को उस तरफ लगा लेते हैं और उस तरफ वाले को यहाँ लगा लेते हैं। फिर देखते हैं आवाज़ जो है ठीक होता है। और मैं 100% श्योर हूँ कि अपना जो ट्विटर फटने का जो आवाज़ है ना वो इससे जो है 100% खत्म हो जाएगा। फटाफट से इसको रिप्लेस करते हैं, फिर आपसे मिलता हूँ। सो अपन जो ट्विटर है जो है ये खुल चुका है, ये राइट साइड का है और ये जो है लेफ्ट साइड का है। मैंने जो है जहाँ से निकाले वैसे वैसे रखा हुआ है। ये जो है राइट साइड का, ये जो है लेफ्ट साइड का। हम क्या करेंगे, फटाफट से
इसको इधर लगा देंगे और इसको इधर लगा देंगे, लेफ्ट का राइट में और राइट का लेफ्ट में। फटाफट से मैं इसको लगाता हूँ, उसके बाद पूरा प्रॉपर टोटली फिटिंग करने के बाद जो आपसे मिलता हूँ, फिर चेक करते हैं कि कोई दिक्कत अभी भी आ रहा है कि नहीं, या वैसे का वैसे। सो गाइस मैंने इसको टोटली फिट कर लिया और मैं जो उसको आधे घंटे से एक बार जो म्यूजिक चला के देख रहा था, मैंने वीडियो शूट नहीं किया लेकिन मैंने जो है यूज करके देखा था, ऐसा कोई ट्विटर फटने का भी कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। इसको मेरा जो पूरा प्रॉब्लम था ना, जो ट्विटर फटने का, वो जो 100% जो है सही हो गया है। तो गाइस बस इतना ही काम था और हमारी गाड़ी का जो ट्विटर का जो दिक्कत है ना, वो सब ओके हो जाता है। वैसे आज वीडियो बस इतने कर, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों को शेयर करना, इस तरह की नई वीडियो लाता रहता हूं। थैंक यू।